नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे बीच में। आज हमारे पास में एचएफ गाड़ी है, उसका इंजन आया जिसकी क्रैंक हम बताते हैं कैसे चेक की जाती है। क्रैंक चेक करने का सबसे सरल तरीका है, कई बार तो ये अपने आप घूमती नहीं है, जाम हो जाती है। कई बार इसको ऐसे चेक करते हैं। देखिए इसकी आवाज़ सुनिए, ये देखिए इसको, ये देखिए पहले सुनिए, ये महसूस कीजिए पहले, ये देखिए ये इतनी ख़राब हो चुकी है। और हम इसका ये दोनों बैरिंग बिगिंग सेट पूरा डलवाएंगे और डलवा के हम दोबारा आपको दिखाएंगे कि कैसे ये चेक हुआ है या सही हुआ है या नहीं हुआ है। और देखते रहिए। ये देखिए ये आवाज़ आती रहती है, जिसके कारण ये गट गट की आवाज़ होती है। धीरे धीरे ये क्रैंक टूटने का खतरा रहता है। देखिए दोस्तों, हमने जो क्रैंक था उसका हमने काम करवाया अभी, ये लेथ पे ले जा करके। तो इसके अंदर लेथ पे ले जाने में ये देखिए इसका जो अंदर से बिगन सेट का अंदर है, ये देखिए पूरे इस पे दांते गिर गए हैं और ये ख़राब हो चुका है। और इसके अंदर से जो छर्रे हैं वो निकलने लगे, ये देखिए कई टूट गए हैं और इसमें प्ले हो गई थी। अब हम आपको दिखाते हैं कि ये हमने ठीक करवाया है। ठीक करवाने से पहले हम आपको आवाज़ वगैरह सुनाते हैं। ये देखिए अब ये हिल भी नहीं रहा है, ये देखिए बिल्कुल भी नहीं हिल रहा है ये, और इसमें कोई आवाज़ वगैरह भी नहीं है। तो आप क्रैंक की पहचान ऐसे भी कर सकते हैं। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। हमने इसका दोनों बैरिंग वगैरह भी नहीं डलवा दिए हैं और इसका क्रैंक फिट करवा लिया है लेथ पे और अच्छे से। अब इसका पूरा इंजन फिट करते हैं। और ऐसे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर ज़रूर करें।